दोस्तों ये लड़का प्रतिदिन रोड के बीचों बीच कमाल का पेंटिंग रियलिस्टिक तरह से बनाता है, जो कि हर कोई देखकर हैरान हो जाता है। लेकिन दोस्तों आज ये लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को हैरान करने वाला है और उसकी गर्लफ्रेंड अपने घर के अंदर खाना बना रही होती है और ये लड़का इसी चीज का फायदा उठाते हुए उसके घर के बाहर अपना स्किल का यूज करते हुए जली हुई लकड़ी के कोयले से अपनी गर्लफ्रेंड के घर के बाहर रियलिस्टिक तरह से साफ बनाकर तैयार कर देता है, जिसे देखकर यह लग रहा है कि वह सचमुच में है। उसके बाद ये लड़का पास वाला घर में जाकर छुप जाता है और अपनी गर्लफ्रेंड को बाहर निकलने का वेट करता है। थोड़ा देर वेट करने के बाद उसकी गर्लफ्रेंड घर से बाहर निकलती है और उसके साथ ऐसा हुआ। लेकिन उसको देखने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथ ही आप कहां से है कमेंट भी कर दे। तो फाइनली दोस्तों लड़की बाहर निकलते ही पूरा तरह से डर जाती है और तुरंत अंदर घुस जाती है।